हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मेरा नाम है हिमांशु सिंह और आप देख रहे हैं चैनल अल्टीमेट हिमांशु। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कम बजट में एक फुल सेटअप पीसी बिल्ड कैसे कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। तो आज हम बात करेंगे कि हम कम बजट में पीसी कैसे बिल्ड कर सकते हैं। ये बहुत कम होता है कि आपको एक कम बजट में एक अच्छा पीसी चाहिए, तो हमने सोचा है कि हम क्यों ना इस पर वीडियो बनाएं। तो सबसे पहले हमने रखा है Ryzen 1600 प्रोसेसर। ये प्रोसेसर इतना अच्छा है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आपको ये एडवाइस कर रहा हूँ कि आपको Ryzen का ही लेना चाहिए, क्योंकि Ryzen का इंटेल से सस्ता है और अच्छा प्रोसेसर है। इसलिए मैं प्रेफर करता हूँ कि आप Ryzen का ही लीजिए। तो चलिए, दूसरे नंबर पे मैं रखना चाहता हूँ गीगाबाइट ग्राफिक कार्ड। ये ग्राफिक कार्ड बाकी अच्छा है, और अगर आप Ryzen का यूज़ करेंगे तो आपको गीगाबाइट का ग्राफिक कार्ड मस्ट वॉच करना ही पड़ेगा, लेना ही पड़ेगा आपको। ये तो इनफ है। अगर आप ग्राफिक कार्ड लेंगे तो ही आपका रन करेगा, वरना नहीं करेगा। इसलिए आपका लेना बहुत ही मस्ट है, और मैंने इसको एक्सपीरियंस किया है, बहुत अच्छा है। चलिए, तीसरे नंबर पर रख रहा है बैगनेंस का 8 GB रैम। तो ये बैगनेंस का 8 GB रैम वाकई बहुत अच्छा है, मैंने इसको यूज़ किया है, और बाकी जितने लोकल आते हैं उनसे ये बहुत अच्छा है। कम बजट में आपके लिए बेस्ट है। मैंने खुद यूज़ किया है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। काफ़ी अच्छा है, आप इसको यूज़ कीजिए, और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता, ये डिपेंड करता है आप पे। चलिए, चौथे नंबर पर रखते हैं गीगाबाइट पावर स्लैब। तो गीगाबाइट पावर सप्लाई में सबसे पहले मैंने रखा है कोर्सर का VS 450 वाट। ये काफ़ी अच्छा पावर सप्लाई है, मैंने खुद इसको यूज़ किया है। मैं इसका यूज़ करते हुए मुझे 1 साल हो गया है, और अभी तक कुछ प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है टेक्निकल। काफ़ी अच्छा है, मैंने इसको बहुत अच्छे से यूज़ किया है, केयर भी किया है। ये भी रीज़न है कि ये 1 साल तक बेहतरीन से बेहतरीन परफॉर्मेंस दी है। तो चलिए, पाँचवें नंबर पर रखते हैं PC SSD कार्ड 240 GB। वैसे तो बहुत सारे SD कार्ड होंगे, मगर मैं आपको प्रेफर करता हूँ मैक्सस्टोर का आपको लेना चाहिए SD कार्ड, जो कि है 240 GB। ये हमारे कम बजट में सबसे बेस्ट SSD कार्ड है, ये आपको लेना चाहिए। मेरा पर्सनल रिव्यू है इसके लिए, इसलिए आपको ये मैं दे रहा हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे मैंने रखा है RGM CPU कैबिनेट। ये कैबिनेट बहुत अच्छा है, आप इसकी डिज़ाइन देखिए एक बार, आप कहेंगे वाओ व्हाट अ डिज़ाइन। अगर आपको कम प्राइस में चाहिए तो ये बेहतरीन से बेहतरीन है, और इसका प्राइस ज़्यादा नहीं है। इसका प्राइस हमको पड़ता है 2000 से लेकर 3000 तक पड़ता है, और सबसे अच्छा कलरफुल कैबिनेट मिलता है आपको। बाकी बहुत अच्छा है, इसलिए मैंने आपको ये बताया। चलिए, अब फिर इसके बाद हम करते हैं मॉनिटर। मेरा पर्सनल फेवरेट HP का 24F मॉनिटर काफ़ी अच्छा है, मैंने इसको बहुत यूज़ किया है, इसलिए मैंने आपको बता रहा हूँ कि HP का ही आपको लेना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि HP का काफ़ी अच्छा इंटरफेस है, और इसकी स्क्रीन 23.8 इंच है, और एक काफ़ी अच्छा डिस्प्ले दिखाती है हमको। इसका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, इसलिए मैं आपको ये लेने के लिए सजेस्ट करूँगा। इसके बाद हमने रखा है कीबोर्ड एंड माउस। HP का मैंने इसलिए रखा है क्योंकि मैं HP को यूज़ करता हूँ, इसलिए मैं आपको प्रेफर करता हूँ। ये ब्रांडेड कंपनी का है, आपको इसको लेना चाहिए, इसलिए मैं HP का आपके लिए सजेस्ट करता हूँ। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगे। बस मेरा एक यही सोचना था कि आपको कम बजट में कैसे एक